हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही प्यारी सी बाल कविता, सोने की चिड़िया। सोने की चिड़िया सोने के पर, चिड़िया उड़ गई फर फर फर। मोती का दाना लाई चिड़िया, मेरी गोद में आई चिड़िया। हम दोनों नहाएंगे, बाहर घूमने जाएंगे, दोनों मिलकर गाएंगे, नील गगन में उड़ जाएंगे। तो दोस्तों, ये बात कविता आपको अच्छी लगी, लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही और बात कविताओं के लिए अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।